मीलो की जोरदार चीं। एक दफा का जिक्र है, एक बांस के जंगल में एक नन्हा पांडा रहता था जिसका नाम मीलो था। मीलो को सारा दिन बांस चबाना बहुत पसंद था। लेकिन एक दिन ऊंचा इसने इतनी जोर से छींक मारी कि परिंदों का एक गौल डर के मारे अलिफा गया। मीलो, ओ नहीं, मुझे छींक क्यों आ रही है? मीलो की दोस्त टर्टल, कछुए, टल्ली ने कहा। क्या तुम्हें मालूम है कि पांडे भी सर्दी लगने से बीमार हो सकते हैं जैसे इंसान होते हैं? मीलो, वाकई? मुझे लगा सिर्फ इंसान ही बीमार होते हैं। टल्ली, नहीं, जानवर भी बीमार हो सकते हैं। इसलिए उनके लिए गर्म रहना और सेहतमंद चीजें खाना बहुत जरूरी है। तो फिर मीलो ने अपना नरम पत्तों वाला कंबल ओढ़ लिया और गर्म बांस का सूप पिया। कुछ ही देर में वो फिर से ठीक हो गया।